गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, दिस इज़ आवर 11th लेक्चर ऑफ इकोन 353, दैट इज़ एग्रीकल्चर मार्केटिंग ट्रेड एंड प्राइसेस। इन लास्ट लेक्चर वी हैव सीन डिफरेंट मार्केटिंग चैनल्स फॉर सीरियल्स, पल्सेस और वेजिटेबल्स एंड फ्रूट क्रॉप्स। सो टुडेज आवर टॉपिक इज़ हाउ टू कैलकुलेट मार्केटिंग कॉस्ट। व्हाट इज़ मार्केटिंग कॉस्ट, मार्केट मार्जिन, प्राइस स्प्रेड एंड प्रोड्यूसर शेयर्स इन कंज्यूमर्स रूपी। So first one is marketing cost. The movement of products from producer to ultimate consumers involves various cost, taxes and cesses are called the marketing cost. So it may be involve transportation cost, weighment cost, loading unloading cost or spoilage or commission charges. So overall the summation of all this cost is known as the marketing cost. The marketing cost varies from channel to channel from which commodity passes through. Why marketing cost varies from channel to channel? Because number of intermediaries such as wholesaler, retailers are different for different commodities, as we have learned in last lecture. Now marketing cost normally include handling charges at a local point, that is loading, unloading, assembling charges, transportation and storage cost, handling by wholesaler, retailer to ultimate, to reach ultimate consumer, expenses on secondary services like financing, risk taking and market intelligence. Now how to calculate the marketing cost? So formula for calculating marketing cost is C is equal to CF. CF means cost incurred or cost paid by the farmers plus CM1. CM1 means the first marketing intermediary. Suppose wholesaler is the first marketing intermediary, so cost incurred by wholesaler is the CM1 plus CM2. CM2 means cost incurred by second marketing intermediary. Suppose retailer is the second marketing intermediary plus CMN. So through this formula we can calculate the total marketing cost. Now next is why it is needed to estimate or to study the marketing cost. To ascertain which intermediaries or to identify which intermediaries are involved between the producer and consumer, to study total cost of marketing process of particular commodity, to compare price paid by consumer with the price received by the producer, to see whether there is any alternative or there is any chance to reduce the marketing cost. So these are the objectives to study the marketing cost. Now why marketing cost is high, which are the reasons for high marketing cost? First or most important reason is high transportation cost. Just keep in mind, transportation cost occupies more than 50% of the total marketing cost. Then consumption pattern, bulk transport to depreciated areas, then lack of storage facilities. As we know, for agriculture products there are lack of storage facilities, bulkiness of the products, then volume of the product handled, absence of facilities for grading. All the farmers, they are not doing the grading process, because that's why the farmer, they are not getting the high price in the market. Then perishable nature of agriculture product. As we know, agriculture products are seasonal and they are perishable in nature. Costly and inadequate financial support to farmers, seasonal supply, unfair trade practices, these are done by the intermediaries, commission agents and middlemen. Then business losses, production in anticipation of demand and high prices, because all the farmers, they produce or they cultivate the crops in a hope of they are getting in a they will get higher price in a future. Then cost of risk, then sales services. These are the some reasons for high marketing cost. Next is which factors affect marketing cost. First factor, perishability. As we know, all the agriculture products, they are perishable in nature. Then losses in storage and transportation, because storage facilities and transportation facilities are not good enough to minimize the losses during storage and transportation. Now most important,
वॉल्यूम ऑफ प्रोड्यूस और वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्ट हैंडल. इफ वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्ट इज मोर द मार्केटिंग कॉस्ट विल बी लेस. पर यूनिट मार्केटिंग कॉस्ट विल बी लेस. इफ वॉल्यूम ऑफ द प्रोडक्ट इज लेस द पर यूनिट मार्केटिंग कॉस्ट विल बी हाई. देन रेगुलरिटी इन सप्लाई. देन पैकेजिंग, कॉस्टली पैकेजिंग मटेरियल. एक्सटेंड ऑफ एडेप्शन ऑफ गार्डनिंग और ग्रेडिंग टेक्निक. देन नेसेसिटी ऑफ डिमांड क्रिएशन, दैट इज एडवर्टाइजमेंट. लैक ऑफ एडवर्टाइजमेंट, बल्किनेस. नीड ऑफ रिटेलिंग. नेसेसिटी ऑफ स्टोरेज. एक्सटेंड ऑफ रिस्क और फैसिलिटीज एक्सटेंडेड और फैसिलिटीज प्रोवाइडेड बाई द डीलर्स टू कंज्यूमर्स. दीज आर द सम फैक्टर्स विच अफेक्ट द मार्केटिंग कॉस्ट. नाउ विच आर द वेज और विच आर द सोल्यूशंस टू रिड्यूस और टू मिनिमाइज द मार्केटिंग कॉस्ट फॉर एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स. फर्स्ट वन, इंक्रीज इफिशियंसी इन अ वाइड रेंज ऑफ एक्टिविटीज बिटवीन प्रोड्यूसर्स एंड कंज्यूमर्स. सच एज इंक्रीजिंग द वॉल्यूम ऑफ बिजनेस. मीन्स यू कैन सेल योर प्रोडक्ट इन अ हाई क्वान्टिटी. सपोज ग्रुप ट्रेडिंग और ग्रुप सेलिंग. मीन्स योर मार्केटिंग कॉस्ट और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वी कैन मिनिमाइज देयर. इम्प्रूवड हैंडलिंग मेथड्स, दैट इज प्री पैकिंग. यूज ऑफ पैकेजिंग मटेरियल टू अट्रैक्ट द कंज्यूमर्स. स्टोरेज एंड ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज. अडॉप्टिंग न्यू मैनेजरियल टेक्निक्स एंड चेंजेस इन मार्केटिंग फैसिलिटीज और मार्केटिंग प्रैक्टिसेस सच एज वैल्यू एडिशन, रिटेलिंग, एडवर्टाइजमेंट और ऑनलाइन सेलिंग ऑल्सो. देन नेक्स्ट इज रिड्यूसिंग प्रॉफिट्स इन मार्केटिंग एट वेरियस स्टेजेस. दीज आर द मार्केटिंग मिडल मैंस और मार्केटिंग इंटरमीडिएटरीज. दे ओनली वर्क फॉर देयर मार्जिन. वी कैन रिड्यूस देयर मार्जिन बाय डायरेक्ट सेलिंग. दीज आर सम सोल्यूशंस फॉर मिनिमाइजिंग द मार्केटिंग कॉस्ट. रिड्यूसिंग रिस्क एट अडॉप्टिंग हेजिंग. इम्प्रूवमेंट इन मार्केटिंग इंटेलिजेंस. मीन्स मार्केटिंग इंटेलिजेंस मीन्स फार्मर्स दे मस्ट हैव अवेयर और दे मस्ट हैव अ नॉलेज अबाउट मार्केटिंग न्यूज, मार्केटिंग प्राइस फ्लक्चुएशन एंड मार्केटिंग इंफॉर्मेशन. इंक्रीजिंग कॉम्पिटिशन इन मार्केटिंग ऑफ फार्म प्रोडक्ट. इफ वी इंक्रीज द कॉम्पिटिशन ऑटोमेटिकली एफिशिएंसी ऑफ फार्मर्स और एफिशिएंसी ऑफ द मार्केटिंग इंटरमीडिएटरीज विल इंक्रीज एंड इट विल बी बेनिफिशियल टू बोथ. इट विल बी बेनिफिशियल टू फार्मर्स एज वेल एज द मार्केट प्रोसेस ऑल्सो. नाउ वॉट इज मार्केट मार्जिन. मार्केट मार्जिन इज द प्रॉफिट और बेनिफिट अर्न बाय दिज मिडल मैन. मीन्स होलसेलर, रिटेलर. वॉट दे अर्न इट इज कॉल्ड एज द मार्केट मार्जिन. ओके. इट रेफर्स टू डिफरेंस बिटवीन प्राइस पेड एंड प्राइस रिसीव्ड बाय दिस स्पेसिफिक मार्केटिंग एजेंसी और स्पेसिफिक मिडल मैन सच अ सिंगल रिटेलर, होलसेलर एक्सेट्रा और कॉम्बिनेशन ऑफ मार्केटिंग एजेंसीज. इट इज द होल बेनिफिट और होल प्रॉफिट ऑफ द दैट मार्केटिंग एजेंसीज. नाउ नेक्स्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज प्राइस स्प्रेड. वॉट इज प्राइस स्प्रेड? इट इज द डिफरेंस बिटवीन प्राइस पेड बाय कंज्यूमर एंड वॉट इज प्राइस रिसीव्ड बाय द फार्मर. दिस इज अ प्राइस स्प्रेड. सपोज आई हैव परचेस वन केजी ऑफ एप्पल फॉर 100 रुपीज. बट द एक्चुअली इन द हिमाचल और जम्मू काश्मीर इफ दैट फार्मर हैव पेड इफ ही हैज रिसीव्ड ओनली 50 रुपीज, देन प्राइस स्प्रेड विल बी 100 - 50. इट विल बी द 50 रुपीज. वॉट इज फॉर्मूला फॉर प्राइस स्प्रेड? प्राइस पेड इज इक्वल टू प्राइस पेड बाय कंज्यूमर, दैट इज 100 रुपीज, माइनस प्राइस रिसीव्ड बाय प्रोड्यूसर, 50 रुपीज. सो प्राइस पेड इन होल मार्केटिंग प्रोसेस विल बी द 50. नाउ लास्ट टॉपिक इज प्रोड्यूसर शेयर्स इन कंज्यूमर्स रुपी. हाउ टू कैलकुलेट प्रोड्यूसर शेयर्स इन कंज्यूमर रुपी? वी हैव टू कैलकुलेट इन अ परसेंटेज. सो PS, that is producer shares in consumer rupee, is equal to PF, that is price received by the farmer, divided by PR, that is price paid by the consumer, into 100. Through this formula, we will get producer shares in consumer rupee in a percentage. So
दिस इज ऑल अबाउट मार्केटिंग कॉस्ट, मार्केट मार्जिन, प्राइस स्प्रेड एंड प्रोड्यूसर शेयर्स इन कंज्यूमर्स रुपी. सो ऑन दिस टॉपिक देयर आर एक्सरसाइजेस, 1-2 एक्सरसाइजेस इन अवर प्रैक्टिकल सिलेबस ऑल्सो. थैंक यू.